एक छोटी सी खेत में एक सूरजमुखी का फूल धूप में चमक रहा था। पास से एक छोटा हिरन आया। उसकी प्यास बुझाने को कोई पानी नहीं मिला। बहुत देर से भटकने के बाद वो प्यासा था, पानी की तलाश में। सूरजमुखी ने अपने पत्तों पर बूंदें इकट्ठा की और प्यासा हिरन की तरफ धीरे धीरे एक बूंद गिरा दी। हिरन ने वो बूंद पीटी। सूरजमुखी की कृपा से उसके चेहरे पर एक छोटी सी उम्मीद जगी।